चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं यहाँ पर एक टॉय का रिव्यू कर रही हूँ। ये है टॉय गन। मेरी बेटी अब पूरे 2 साल की हो चुकी है, तो हमने कुछ महीनों पहले ही उसके लिए एक टॉय ऑर्डर किया था। इसका लिंक, ब्रांड, प्राइस सब कुछ मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको वीडियो के जस्ट नीचे आता है। आप जहाँ भी वीडियो लैपटॉप में या फिर मोबाइल में देख रहे हैं, वीडियो के बिल्कुल नीचे आपको एक लिंक दिखेगा, उसमें आपको क्लिक करना है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा। ये देखिए, इसके अनपैकिंग करने के लिए मेरी बेटी कितनी एक्साइटेड है। वो मुझे कैंची और कुछ दे ही नहीं रही है, वो खुद ही ओपन करना चाहती है इसे। फिर मैंने उसको रिक्वेस्ट किया कि प्लीज़ मैं ओपन करती हूँ, तो उसने मुझे यहाँ पे अलाउ कर दिया और अब मैं इसे ओपन कर रही हूँ। अमेज़ॉन से हमने ये ऑर्डर किया है। कुछ पैकेजिंग इसकी इस तरीके से आती है, अच्छे से कार्डबोर्ड में पैक होकर के आती है। उसे ओपन करने पर ये एक बबल वाले रैप में रैप होकर के आती है। ये देखिए, कुछ इस तरीके से ये गन दिखती है। बहुत ही सुंदर सी छोटी सी गन है, ना ही ज़्यादा हैवी है और ना ही ज़्यादा लाइट वेट है। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ ये गन किस तरीके से दिखती है। ब्लू कलर की गन मैंने ऑर्डर की। ब्लू और रेड और सिल्वर का कॉम्बिनेशन है। ये बहुत छोटी सी गन है, बच्चों के हाथ में आराम से आ जाएगी। ये इसमें जगह दी हुई है। इसमें आपको बैटरी लगेगी। जो हैंडल वाला पोर्शन है उसमें ही आपको बैटरियाँ फिट करनी होती है। 2 पेंसिल सेल की बैटरी इसमें लग रही है, रेगुलर बैटरियाँ, वो मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। ये लीजिए, हमारी गन हो गई है स्टार्ट। इसमें बहुत ही अच्छी सी लाइट और साउंड आता है, वो मैं आपको सुना देती हूँ। आप ये गन देख सकते हैं कितनी छोटी सी है। उसके बाद आप देख सकते हैं इसमें नीचे जो एक बटन सी बनी हुई है, इसको अगर मैं प्रेस करती हूँ तो आपको रिफ़िल का साउंड आता है। जैसे कि अगर हम किसी रियल गन में रिफ़िल करने की कोशिश करते हैं तो साउंड आता है। देखिए, मैं इसको प्रेस कर रही हूँ, ये देखिए, ये रिफ़िल का साउंड है। अब इस गन का जो मैं ट्रिगर दबाती हूँ, मैं इसे रख कर के एक बार ही ऐसे पकड़ूंगी, एक बार ही ट्रिगर दबाऊंगी, तो आप सुनिए इसमें कैसे साउंड आते हैं। इतना लंबा साउंड इसे एक बार ट्रिगर प्रेस करने पर ही आता है। गन का डिज़ाइन बहुत ही अच्छा है, बच्चे आसानी से इसे पकड़ सकते हैं। छोटी सी सिंपल सी गन है, ज़्यादा भारी भी नहीं है, इसका वेट भी बहुत नॉर्मल है। मेरी जो बच्ची है वो केवल 2 साल की है और वो आसानी से इसको दोनों हाथों में इस तरह पकड़ के ट्रिगर को दबा लेती है। तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आप अपने बच्चों के लिए इस गन को ज़रूर ख़रीदें, क्योंकि ये गन जो है छोटे बच्चों के लिए बहुत अच्छी है। छोटे साइज़ की है, ना ज़्यादा भारी है ना ज़्यादा बहुत हल्की है। साउंड इसमें आता है तो बच्चे एंटरटेन होते हैं। प्लस इसका प्राइस जो है, प्राइस के हिसाब से ये गन बहुत अच्छी है। प्राइस वगैरह का जो भी लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। मैंने इसे कहाँ से परचेज़ किया है वो सारी चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो इस गन के लिए मेरी तरफ से लाइक है, येस है। आप इस गन को ज़रूर परचेज़ कर सकते हैं। मैं आपको आखिरी में दिखाती हूँ कि मेरी बेटी कितनी खुश है इस गन को लेकर के।